اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کریم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر ماحولیاتی آلودگی شامل ہے۔ ماحولیاتی آلودگی ذمہ کس کا تھا، کون کس حد تک اپنی ذمہ داریوں کو نبھا سکا، اور پھر اچانک سے نوٹس کس نے لے لیا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹروں کی ہڑتال کی بات کریں گے۔ آج لاہور ہائی کورٹ نے کس قدر سرزنش کی ڈاکٹروں کی، کیا سمجھایا ڈاکٹروں کو، اور کیا ڈاکٹرز کی سمجھ میں کچھ آیا یا نہیں آیا، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اس کے علاوہ اسحاق ڈار کی ضبط ہونے والی جائیداد سے متعلق بات کریں گے۔ آج عدالت نے کیا احکامات دیے۔ پروگرام کے اندر جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی شامل ہیں جو آہستہ آہستہ ہم ڈسکس کرتے رہیں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ ردا نور آج ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہے، ماہر قانون ہے، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتی رہیں گی۔ بات کرتے ہیں لاہور شہر کی۔ لاہور شہر کے اندر آلودگی نے اپنے ڈیرے جما رکھے ہیں۔ یہ غفلت کس کی ہے، ہمسایہ ملک کے اوپر تمام تر ملبہ ڈال دینا کس حد تک جسٹیفائیڈ ہے، ہمارے ہاں محکمہ ماحولیات کیا کام کر رہا ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر اس وقت عمر بابر موجود ہیں۔ عمر بابر سے جان لیتے ہیں کہ لاہور شہر کی صورتحال کیا ہے، کس علاقے کے اندر کتنی آلودگی ریکارڈ کی گئی۔ جی عمر بابر۔ جی رائے صاحب، جیسا کہ آلودگی کی وجہ سے آج پنجاب حکومت کی جانب سے جو پرائیویٹ اسکولز ہیں اور تمام اسکولز میں جو چھٹی کا نوٹیفکیشن ہے وہ گزشتہ روز جاری کیا گیا تھا تاکہ جو بچے ہیں ان کی صحت جو ہے وہ خراب نہ ہو سکے۔ لیکن اس سلسلے میں جب بات کی گئی ہے محکمہ تحفظ ماحولیات کے ساتھ تو انہوں نے یہ سارے کا سارا ملبہ جو ہے وہ اٹھا کر بھارت پر ڈال دیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ بھارت کی جانب سے جو ہوائیں پاکستان میں آئی تھیں، یعنی کہ کل جو ہے وہ رخ تبدیل ہوا تھا ہوا کا، اور اس کی وجہ سے وہاں سے یہ تمام جو کثافتیں ہیں وہ فضا میں شامل ہو کر پاکستان میں آ گئی، اور لاہور میں جو ہے وہ اس قدر آلودگی دیکھنے میں آئی ہے۔ اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ان دنوں میں چونکہ دھان کی فصل جو ہے وہ جو اس کی کاشت جو ہے اس کا اختتام ہوتا ہے، تو جب یہ فصل جب یہ کاشت کرنے کے بعد اس میں آگ لگا دی جاتی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پر جو ذمہ دار تھے انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ فصلوں کو آگ لگائی، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ فضائی آلودگی کی لہر جو ہے وہ لاہور میں داخل ہو گئی۔ اور یہ سلسلہ جو ہے یہ بھی بتایا گیا کہ اگلے 8 سے 10 دن جو ہے وہ یوں ہی جاری رہے گا، یعنی کہ ابھی خطرہ ٹلا نہیں ہے فضائی آلودگی کا۔ لیکن آج اب لاہور میں بارش کے بعد مطلع کچھ صاف لگ رہا ہے عمر بابر، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اب یہ خطرہ ٹل چکا ہے؟ آپ نے کہا کہ 8 سے 10 دن یہ خطرہ مزید رہے گا، تو کیا بارش جو ہے وہ اس کا سلوشن نہیں ہے؟ جی رائے صاحب، محکمہ تحفظ ماحولیات کی جانب سے جو کہا گیا ہے ان کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ چونکہ ابھی دھان کی فصل جو ہے وہ ابھی ختم ہوئی ہے، تو ابھی بھی جو ہے کاشتکار جو ہے وہ چونکہ فصل اٹھانے کے بعد وہ جو نیچے زراعت بچتے ہیں ان کو آگے لگا دیتے ہیں، اس وجہ سے بدستور قائم ہے۔ اور دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو گزشتہ سال بھی 6 نومبر کو ہی اسی طرح کی جو سموگ ہے وہ شہر لاہور میں دیکھنے کو آئی تھی، اور اس مرتبہ بھی 6 نومبر کو ہی جو آلودگی کی شرح ہے اس میں کافی زیادہ جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دیکھی گئی تھی۔ اور یہی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ پاکستان میں تو اس حملے سے دفعہ 144 بھی نافذ ہے، اور فصلوں کو جلانے کے پر باقاعدہ طور پر کسانوں کے خلاف مقدمات بھی درج کیے جاتے ہیں، لیکن انڈیا میں ایسا نہیں ہے۔ اگر ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر نہ تو دفعہ 144 نافذ ہے، نہ ہی وہاں پر فصلوں کو جلانا کسی قسم کا کوئی جرم سمجھا جاتا ہے۔ وہاں پر فصلوں کو باقاعدہ بعد میں جو ہے وہ جلا دیا جاتا ہے، جو زمین کو تاکہ دوبارہ کاشت کے تو عمر بابر، گزشتہ سال جب سموگ آئی تھی تو اسکول بند کر دیے گئے تھے 15-20 دن کے لیے، کیا اس دفعہ کوئی ایسا امکان ہے؟ بچوں کے لیے کوئی خوشخبری ہے کہ نہیں ہے؟ کیا اسکول بند کیے جائیں گے یا ایک دن اسکول بند کرنے کے بعد دوبارہ کھل جائیں گے؟ رائے صاحب، جیسا کہ اس مرتبہ جو حکومت پنجاب کی جانب سے اعلان کیا گیا تو اس میں بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اعتراض دیکھنے میں آیا، کیونکہ پرائیویٹ چند اسکول ایسے بھی تھے نجی اسکول جن کی جانب سے جو ہے وہ احکامات نہیں مانے گئے، اور آج کچھ اسکول کھلے بھی ہوئے تھے۔ تاہم حکومت کی جانب سے ایک دن کا نوٹیفکیشن جو تھا وہ کیا گیا تھا، کہ چونکہ کل جو تھی وہ بہت زیادہ سموگ تھی، کل جو تناسب بتایا جا رہا تھا وہ 450 کے قریب تھا، جبکہ آج کا جو تناسب ہے وہ 170 کے قریب بتایا جا رہا ہے، جبکہ محکمہ ماحولیات کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے۔ یہ 470 جو آپ بتا رہے ہیں کہ لاہور کے کچھ علاقوں میں 700+ بھی رہا ہے، وہ کون سے علاقے تھے؟ اور جب یہ ریشو نکالی جاتی ہے تو جن علاقوں کے اندر 700+ ہے، جیسے شاہراہ قائد اعظم، پنجاب اسمبلی 600+ تھا، یہ ریشو کیا اس کو بھی کاؤنٹ کر کے ایک مجموعی نکالی جاتی ہے کیفیت؟
जी नहीं राय साहब, इस सिलसिले में महकमा माहौलियात का ये कहना है कि मुख्तलिफ जगहों से जो है वो बाकायदा तौर पर उसका ये तनासब और जो शरह है वो निकाली जाती है। अगर हम लाहौर शहर की बात करें तो लाहौर के जो मगरबी इलाके हैं वहां पर गुज़श्ता रोज जो है वो काफी ज्यादा इसी तरह तनासब देखने में आया है। और अगर हम मगरबी इलाकों के अलावा मशरकी और दूसरे मजाफात की बात करते हैं तो वहां पर जो है वो तनासब जो था वो कम देखने जो है वो रिकॉर्ड किया गया था। और इस सिलसिले में महकमा माहौलियात का ये कहना है कि ये जो इस तरह रैंकिंग बनाई जाती है ये रोजाना की बुनियाद पर होती है, रोजाना की बुनियाद पर इसको रिकॉर्ड किया जाता है। आज जो रिकॉर्ड किया गया है वो कदरें काफी ज्यादा कम है और इसको नॉर्मल करार दिया गया है, लेकिन अभी भी ये कहा जा रहा है कि खतरा जो है वो बदस्तूर कायम है, 5 से 10 दिन इसी तरह जो है वो स्मोक का खतरा भी रहेगा और स्मोक में उतार चढ़ाव भी वाकई होता रहेगा। जबकि दूसरी जानब अगर हम बारिशों की बात, जी बहुत बहुत शुक्रिया उमर फारूक आपका। स्मोक यानी माहौलियाती आलूदगी की जो बुनियादी वजह बताई जा रही है महकमा मौसमियात की जानिब से वो ये बताई जा रही है कि भारत के अंदर किसानों ने अपनी फसलों को आग लगाई। आग वो इसलिए लगाते हैं कि जब फसल को काट लिया जाता है तो नीचे का जो हिस्सा है उसको वो क्रश नहीं करते या उसको निकालने के लिए तगोदौ नहीं करते, तो वो इसे आसान हल ये समझते हैं कि अगर आग लगा दी जाए तो उसके साथ वो तमाम चीजें राख बन जाएंगी और जमीन का जुज बन जाएंगी। हालांकि ये ना सिर्फ माहौलियात के लिए नुकसानदेह चीज है बल्कि वो लोग जो अपने खेतों के अंदर इन चीजों को जलाते हैं, अपनी फसल का निचला हिस्सा को आग लगा देते हैं, उसके साथ उनके खेत को उनकी जमीन को भी नुकसान होता है क्योंकि जमीन के अंदर कुछ ऐसे जानवर कुछ ऐसे हशरातुल अर्ज मौजूद होते हैं जो आपकी जमीन की जरखेजी के लिए इंतहाई मुफीद होते हैं। बजाय इसके कि आप अपने फसल के निचले हिस्से को आग लगाए आप उसके साथ साथ वह हशरातुल अर्ज भी जल जाए, बेहतर यह होता है कि इसको पानी लगाकर नर्म किया जाए और फिर इसके ऊपर जब आप कल्टिवेशन करते हैं जब आप इसके ऊपर हल चलाते हैं तो वह जमीन का जुज बन जाता है, खाद के तौर के ऊपर काम करता है। और दूसरी सूरत रूटा वीटर चलाया जाता है, यहां पर एक वो बिल्कुल कीमे की तरह उस फसल को वो कर देता है और जमीन का जुज बन जाता है और वो आपकी फसल के लिए खाद का काम देता है। लेकिन आसान तरीका यही समझा जाता है कि इस फसल के निचले हिस्से को आग लगा दी जाए और उसके बाद आप कल्टीवेशन के लिए तैयार हों, लेकिन उसके साथ आप अपनी नस्लों को आने वाली नस्लों के लिए क्या बीमारियां देके जा रहे हैं, क्या आलूदगी देके जा रहे हैं, वो किसी से ढकी छुपी नहीं, मंजरे आम पर आपको नजर आ रही है। महकमा माहौलियात के अफसरान इस हवाले से क्या कहते हैं, जरा उनका नुक्ता नजर भी सुन लीजिए। इस वक्त 179 है हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स जो मेट ऑफिस लाहौर की हमारी जो रीडिंग है, क्योंकि हमारा वहां पे इक्विपमेंट लगा हुआ है। कल सूरत हाल ये थी कि कल इंडियन साइड पे बहुत ज्यादा स्टबल बर्निंग हो रही थी और फिर कल विंड डायरेक्शन चेंज हुई है इंडिया से पाकिस्तान की तरफ से, पहले हवा इस तरफ से उधर जा रही थी, जब विंड डायरेक्शन चेंज हुई है तो सारी उनकी जो कसाफतें थी उन्होंने बेसिकली फिर हिट किया लाहौर को और एक चुभन सी थी और फिर एक रात को काफ़ी शाम के वक्त सूरत हाल ख़राब थी। फिर लेकिन बाद में चूंकि हवा चल पड़ी तो और फिर लाहौर की साइडों में बारिश हो गई तो रात को ही फिर वेदर ठीक हो गया था और इस वक्त नॉर्मल है। जी सुना आपने, महकमा माहौलियात के नसीम उर रहमान शाह कहते हैं कि तमाम तर वजह जो है वो भारत से आने वाला ये आलूदा फिजा है जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर भी मामलात उलझे हैं, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि पाकिस्तान के अंदर भी फैक्ट्रियों के अंदर ईंधन के लिए टायर्स को जलाया जाता है जो आलूदगी का बायस बनती हैं और ये कुछ कम नहीं है बल्कि हज़ारों की तादाद के अंदर सिर्फ लाहौर शहर के अंदर ऐसी फैक्ट्रीज मौजूद हैं जहाँ पर रहने वाले जहाँ पर आस पास के जो रिहायशी हैं उनके लिए जीना मुश्किल हो चुका है, वो एस्दमा जिसे दमा कहते हैं और दीगर बीमारियों का शिकार हो चुके हैं लेकिन उनका कोई पुरसान हाल नहीं है। और हैरत अंगेज बात यह है कि वजीर आला पंजाब ने अचानक नोटिस ले लिया क्योंकि शायद उनके इल्म में यह बात थी ही नहीं कि आलूदगी भी कोई चीज होती है। हमारे साथ इस वक्त हमारे रिपोर्टर अली इकबाल मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि इस अचानक नोटिस की वजूहत क्या है। जी अली इकबाल। जी बिल्कुल राय साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, वजीर आला पंजाब ने अचानक नोटिस लिया और साथ साथ एक चीज जैसे बड़ी जरूरी है कि पूरी दुनिया में जो इसके हवाले से काम हो रहा था हमारे मुल्क में जो पिछले 2 साल से जब पानी सट से ऊपर गुजर गया फिर जो है महकमा एनवायरमेंट जो है ये पूरा जो पूरे तरीके से एक्टिव हो सका है। अब लेकिन अली इकबाल सवाल ये है कि गुज़श्ता साल भी हमें इसी सूरत हाल का सामना करना पड़ा, उससे पिछले साल भी सूरत हाल इससे मुख्तलिफ नहीं थी, हम इसके लिए तैयार नहीं थे, हमने उन फैक्ट्रियों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, लोग इस हवाले से अपीलें कर करके तंग आ गए, अपने मुंतखब नुमाइंदे
نمائندگان سے درخواستیں کر کر کے تنگ آ گئے، میڈیا ہاؤسز اس حوالے سے چیخ چیخ کر تنگ آ گئے، لیکن حکومت کے کانوں پر جو نہیں رنگی۔ اور جب اس مسئلے نے، اس مصیبت نے سر اٹھایا، اس شہر کے اندر داخل ہوئی، تو ہم لوگ اچانک نوٹسز لینے لگے، جس طرح ہم نے صرف اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے اور نوٹس لینے کے ساتھ یہ آلودگی چلی جائے گی۔ جی بالکل رائے سر، جس میں سب سے بڑی جو رکاوٹ آتی ہے وہ دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ جتنے فیکٹری مالکان ہیں ان کو کہا بھی جاتا ہے، ان کو ہلکے پھلکے جرمانے بھی کیے جاتے ہیں، لیکن بعد میں ان کو پھر فری ہینڈ دے دیا جاتا ہے۔ اور سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی فیکٹری لگتی ہے تو اس کے بائی لاز میں یہ لکھا ہی نہیں کہیں گیا تھا، جس کی بنا پر جو ہے مختلف کورٹ میں بھی چلے جاتے ہیں، صرف بٹا معافیا، یہ جو بٹے والے ہیں یہ بھی چلے جاتے ہیں کہ ہمارے بٹے کی بند کر دیے اس دوران فوری طور پر۔ ابن علی اقبال، معاملہ یہ ہے کہ جب ایس او پیز لکھے جاتے ہیں تو اس کے اندر یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر آپ قانون کی خلاف ورزی کریں گے آپ کو جرمانہ ہوگا، جرمانے کے بعد آپ کی فیکٹری کو بند کر دیا جائے گا، سیل کر دیا جائے گا۔ اگر یہ لوگ ان سے سیل نہیں کرتے، جرمانہ کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داریاں پوری ہو گئیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ذمہ داری پوری کرنا ہے؟ اور وزیر ماحولیات کیا کر رہے ہیں؟ کل سے ان کا کوئی سٹیٹمنٹ منظر عام پر نہیں آیا، اپنی نااہلی کو وہ چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیا آپ کی اس حوالے سے ان نااہل وزیر صاحب سے کوئی بات ہوئی؟ جی بالکل، وہ باؤل زوان ہے وزیر، مسلم نقاب سے ان کا تعلق ہے، میری ان سے بات بھی ہوئی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پچھلے ایک ماہ سے ہمارا اجلاسوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، ہم نے ایکشن بھی لیے ہیں کافی زیادہ، کافی ہیوی جرمانے بھی کیے ہیں، لیکن پھر مسئلہ وہی آتا ہے جو فیکٹریاں ہوتی ہیں کسی عام آدمی، کسی غریب آدمی کی نہیں ہوتی ہے، امیروں کی ہوتی ہے، اور امیروں کا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ جان پہچان، کوئی سفارش، کوئی ایوان میں بیٹھا ہوتا ہے، تو ان کو پھر کوئی نہ کوئی ریلیف مل جاتا ہے۔ دیکھا جائے تو جتنے بڑے جو سربراہان ہیں، لیڈران ہیں، جو پنجاب اسمبلی میں ہیں، چاہے قومی اسمبلی میں ہیں، ان سب کی ایسی فیکٹریاں موجود ہیں جو کہ دھواں چھوڑتی ہیں۔ اقتدار حسن کی بات کی جائے، عزیز الرحمان چند کی بات کی جائے، اور دیگر جو اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی فیکٹریاں اپنی جو اسموک مبینہ طور کے اوپر یقیناً ان کی فیکٹریاں بھی ایسا کرتی ہوں گی، لیکن یہ تمام تر صورتحال بیان کے طور پر لی جائے، کیونکہ اس حوالے سے محکمہ ماحولیات جب تک کوئی ایکشن نہیں لیتا، جب تک کوئی ٹھوس ثبوت نہیں دیتا، تب تک حتمی طور کے اوپر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ علی اقبال، ہمارے وہ وزیر صاحب جن کا مسلم لیگ کاف کے ساتھ تعلق بتایا جاتا ہے، انہوں نے اب کیا سوچا ہے، کیا فیصلہ کیا ہے؟ کیا اگلے سال دوبارہ ایک ماہ کے لیے میٹنگز کریں گے، نوٹسز جاری کریں گے، اور اس کے بعد پھر ٹھنڈا ٹھار؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر جو ماحولیات ہیں، ان دونوں کا موقف اس وقت یہ ہے کہ جو گزشتہ رات اسموک میں اضافہ ہوا، تو ساری اسموک جو بھارت کے جو اطراف میں جتنے ہماری سردی حدود ہے وہاں پہ جو فصلیں جلائی گئیں، اس کا جو رخ ہے، ہوا کا رخ لاہور کی طرف تھا، جس کی وجہ سے لاہور میں یہ اسموک آئی، وہ تو اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ بارش ہوئی تو اسموک سے دوڑیوں کا فی الحال جان جو ہے وہ چھوٹ گئی ہے، لیکن بہت سارا ابھی کام کرنا باقی ہے۔ علی، آپ کے پاس حکومتی بیٹ ہے، آپ جانتے ہیں کہ حکومت کی پالیسیاں کیا بن رہی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ سموگ آئی، بارش ہوئی، سموگ کم ہو گئی، لیکن محکمہ ماحولیات اور محکمہ موسمیات یہ کہتا ہے کہ یہ خطرہ ابھی 7 سے 8 دن تک جاری رہے گا۔ کیا سکول ڈپارٹمنٹ، کیا وزارت تعلیم اس حوالے سے کوئی اقدامات کر رہی ہے؟ کوئی ڈیسیژن لیا گیا ہے کہ کتنے دن کے لیے سکول بند کرنے ہیں، یا رات گئے ہی اطلاع ٹیلی ویژن کے ذریعے ہی ہم نے لوگوں تک پہنچانی ہے کہ جناب کل سکول بند کر دیا گیا ہے سموک کی وجہ سے؟ جی دیکھو، وزیر اعلیٰ کی ٹویٹ کے بعد یہ تو لوگوں کو پتا چل سکا تھا کہ سکول بند ہے، لیکن بہت سے بچے صبح سکول گئے اور وہاں پہ پتا چلا کہ سکول بند ہے، اور کئی سکول ایسے تھے جو کھلے بھی ہوئے تھے اس کے باوجود، وزیر اعلیٰ کے احکامات کے باوجود، اس پہ بھی دیکھنے کے بھی فی الحال کافی ضرورت ہے۔ لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک مانیٹرنگ سیل بنایا جس کی قیادت وہ خود کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ رات بھی میں بہت بہت شکریہ آپ کا، یہ سیل بنتے رہیں گے، عوام اسی طرح سسکتے رہیں گے، اسی طرح ان کی سانسیں بند کی جاتی رہیں گی، اچانک نوٹسز ضرور لیے جائیں گے، لیکن تب تک نہ جانے کتنے لوگ اس بیماری کا شکار ہو چکے ہوں گے۔ ردا نور، ہم لوگ ٹیکسز دیتے ہیں، اسی لیے دیتے ہیں کہ قانون پر عمل درآمد ہو، لوگوں کی جان و مال کو تحفظ ہو، لیکن یہ فضائی آلودگی جو ہے، یہ کہا تو یہ جا رہا ہے کہ بھارت کی جانب سے آ رہی ہے، ہم نے مان لیا کہ بھارت کی جانب سے آ رہی ہے، لیکن ہمارے اپنے شہروں کے اندر جو حالات ہیں وہ یہ ہے کہ ٹائرز کو سستا ایندھن کے طور کے اوپر جلایا جاتا ہے، آلودگی پیدا کی جا رہی ہے، ڈپارٹمنٹس کے اوپر ڈپارٹمنٹس بنائے جاتے ہیں، کروڑوں اربوں روپے ان ڈپارٹمنٹس کی تنخواہوں کے اندر جاتے ہیں، ان کے ایکوپمنٹ کے اوپر جاتے ہیں، لیکن عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملتا۔ کس کا دروازہ کھٹکھٹائیں؟ عدالتیں نوٹس لے چکی ہیں، لیکن عدالتوں کو بھی خاطر میں نہیں لاتے یہ ڈپارٹمنٹس۔
शायद बात इस तरह है कि एक शेर है, जिस खेत से दहका को मुयस्सर ना हो रोजी, उस खेत के हर खोश है गंदम को जला दो। तो शायद फार्मर्स इस शेर को कुछ ज़्यादा लिटरली ले गए और सारी की सारी गंदम जलाते हैं, विच इज़ अ कॉज ऑफ एयर पोल्यूशन। लेकिन यहाँ पे क्योंकि ये जो शेर है लिटरली है और लॉ एग्जिस्ट करता है पाकिस्तान में, पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1997 एग्जिस्ट करता है, जिसके तहत कोई भी ऐसा इदारा या कोई एक शख्स भी अगर कोई ऐसा काम करता है जिससे एयर पोल्यूशन इमिट होती है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड इमिट होती है, कोई भी ऐसी चीज़ जो इन्वायरमेंट को आलूद कर सकती है थ्रू एयर पोल्यूशन, नॉइस पोल्यूशन या अदर काइंड ऑफ पोल्यूशन, तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है और ये कानूनन जुर्म है। और इसका जो जुर्माना है सेक्शन 17 के तहत 5 मिलियन तक एक्सटेंड किया जा सकता है, और अगर फिर भी कोई बाज नहीं आता तो उसके खिलाफ फिर सजाएं भी हैं, ठीक है, उसको सेंटेंस भी हो सकती है, जेल भी हो सकती है। वो फैक्ट्रियां जहां पर ये आलूदगी पैदा की जाती है, क्या उनको सील किया जा सकता है, क्या उनको बंद किया जा सकता है, उनके लाइसेंस मंसूख किए जा सकते हैं, इस कानून के अंदर क्या ऐसी कोई शिक मौजूद है, या यहां पर भी हमने कोई चोर दरवाजा इन आलूदगी फैलाने वालों को दे रखा है? जी बिल्कुल, इस एक्ट के तहत एक अथॉरिटी एग्जिस्ट करती है, एक काउंसिल एग्जिस्ट करती है और एक अथॉरिटी एग्जिस्ट करती है जिसका काम ये है कि इनकी इजाज़त के बगैर कोई फैक्ट्री इस्टेब्लिश नहीं हो सकती जब तक वो इंस्पेक्ट ना कर ले कि इन फैक्ट्री का जो सीवेज सिस्टम है, पोल्यूशन सिस्टम है, वो इनके रूल्स और लॉ के मुताबिक है, अकॉर्डेंस में है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, फॉलो नहीं होता, जिसकी वजह से फैक्ट्री की वजह से जो जो इमिटिंग्स हैं और जो एयर पोल्यूशन कॉज होती है। जहाँ तक मैं आपकी इस बात को अंडरस्टैंड कर सका हूँ वो ये है कि SOPs हैं कि आपने आलूदगी पैदा नहीं करनी, अगर आप आलूदगी पैदा करते हैं तो आपको सिर्फ जुर्माना होगा, आपकी फैक्ट्री को सील या बंद नहीं किया जा सकता, एम आई राइट? इस एक्ट के तहत नहीं किया जा सकता। इसके अलावा कोई ऐसी कानूनी शिक हमारे पास मौजूद हो कि इनकी फैक्ट्रियों को बंद करवाया जा सके? जी बिल्कुल, इनकी फैक्ट्रीज को बंद कराने के लिए भी एक अदालत से रुजू किया जा सकता है, और वो अगर ये स्टैंडर्ड के मुताबिक जो उनके SOPs हैं उनको फॉलो नहीं करते और ये पता लग जाता है कि वो वाकई उनके ब्रीच में, तो फिर इनकी फैक्ट्रीज बंद हो सकती हैं और इनको टाइम दिया जाएगा कि वो जो काम गलत है उसको ठीक किया जाए, अपने काम को दुरुस्त कर लीजिए, बजाय इसके कि हुकूमत जो अभी तक सोती हुई नजर आ रही है वो जाग जाए और आप लोगों के खिलाफ कोई एक्शन हो। आप लोगों की जिंदगियों के साथ खेल रहे हैं, आप उनकी सांसें बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। खुदारा इसी शहर के अंदर आपके बच्चों ने भी सांस लेना है, हमारा नहीं तो अपने बच्चों का ख्याल कीजिए और इस आलूदगी को फैलाने से गुरेज कीजिए। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जुर्म की कुछ मजीद कहानियां हमारे पास मौजूद हैं और डॉक्टर्स की कहानी भी तो मौजूद है, वो डॉक्टर्स जो हड़ताल के ऊपर थे आज अदालत के सामने क्या मौकफ रखा वो भी बताएंगे आपको, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक से पहले आपको बताया था कि डॉक्टर्स की बात करेंगे, वो डॉक्टर्स जो कई दिनों से हड़ताल के ऊपर थे आज अदालत के रूबरू उनका मौकफ क्या रहा ये जानते हैं अपने रिपोर्टर नईम अख्तर से। जी नईम अख्तर, आज अदालत के रूबरू भी क्या डॉक्टर डट गए और उन्होंने कहा कि हम हड़ताल करेंगे या फिर उन्होंने सरेंडर कर दिया? जी बिल्कुल, ऐसा लाहौर हाई कोर्ट में आज, बल्कि ये कहा जा सकता है कि आज अदालत शदीद भरम थी डॉक्टरों की हड़ताल करने पर। अदालत ने यंग डॉक्टरों को फौरी तौर पर हड़ताल करने का हुक्म दिया, जो उन्होंने फौरी तौर पर मान लिया। उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की, थोड़ी देर उन्होंने आपस में सलाह मशवरा किया, उसके बाद उन्होंने अदालत के हुक्म पर फौरी तौर पर हड़ताल कर दी। अदालत ने इस मौके पर 10 रुकनी कमेटी कायम कर दी और आइन के तहत कहा कि डॉक्टर आइन के तहत हड़ताल करना डॉक्टरों का जायज नहीं है, हड़ताल की सूरत में तो अदालत की कार्रवाई अमल में लाते हुए हड़ताल करने वालों को जेल भिजवा दिया जाएगा। जबकि डॉक्टर्स अदालत में यूनिफॉर्म पहनकर आए हुए थे, जिस पर अदालत सख्त भरम हुई और अदालत ने कहा कि आप लोगों का काम अदालतों में यूनिफॉर्म पहनकर आना नहीं है, बल्कि मरीजों का ख्याल करना है, आप फौरन अस्पताल जाएं और जाकर अस्पताल में मरीजों की खिदमत करें, डॉक्टरों को अदालतों में यूनिफॉर्म पहनकर नहीं आना चाहिए। समाज के दौरान बहुत बहुत शुक्रिया नईम अख्तर आपका। अदालत ने ये अहकाम दिए कि आप हड़ताल खत्म कर दें, अदालत ने यह भी करार दिया कि डॉक्टर्स आइन के तहत हड़ताल नहीं कर सकते, ये उनके लिए जस्टिफाइड नहीं है, ये जायज नहीं है। जबकि अदालत ने यह भी कहा कि अभी ऑर्डिनेंस है, कानून बना नहीं और आप लोगों ने हड़ताल करनी शुरू कर दिया, यानी स्पेकुलेटेड आपके खदशात हैं तमाम तर और उसके ऊपर आपने हड़ताल कर दी है, जबकि
अदालत ने हेल्थ सेक्रेटरी को इस तमाम तर सूरतेहाल का जिम्मेवार करार दिया और उनका कहना यह था कि अगर हेल्थ सेक्रेटरी थोड़ी सी सोच विचार और समझ के साथ काम लेते तो तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाते और उनके खदशात को दूर करते। गुज़िश्ता रोज भी हमने ये प्रोग्राम किया था, हमने डॉक्टरों के नुमाइंदे को भी टेलीफोन लाइन के ऊपर लिया था, लेकिन वो इस बात के ऊपर बज़िद थे कि हड़ताल करना उनका आईनी हक है। हमने कल उनको अदालती अहकामात भी बताए थे जो कल अदालत ने जारी किए थे, लेकिन उस वक्त वो बात नहीं समझे थे और वो कहते थे कि हम हड़ताल को कंटिन्यू करेंगे। जी, इस वक्त हमारे साथ जनाब डॉक्टर सलमान हसीब मौजूद हैं। सलमान हसीब वाईडीए के चेयरमैन हैं, उन्हें खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। सलमान हसीब साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू। सलमान साहब, आज अदालत गए थे बड़े गाउन शाउन पहन के, अपने यूनिफॉर्म के अंदर आप अदालत पहुंचे, क्या रहा मामला वहां? गाउन तो हमारा यूनिफॉर्म है, अस्पतालों में भी पहनते हैं, तो उसी तरह आज अल्हम्दुलिल्लाह अदालत में गए थे। तो अदालत के बड़े पॉजिटिव रिमार्क्स थे। अदालत ने बड़ा क्लियरली कहा है कि जो कानून लाने की कोशिश की जा रही है उसमें फरीकैन को सुने बगैर जो कानून लाया गया वो हुकूमत की तरफ से ज्यादती की गई। अदालत ने ये कहा कि सेक्रेटरी हेल्थ और मिनिस्टर हेल्थ मामला को फामो तफहीम से हल करने में बुरी तरह नाकाम हुए हैं। अदालत को गलत बयानी की गई थी कि मामलात को सुनने के लिए कमेटी बनाई जो वहां पे एक्सपोज भी हुई, और अदालत ने अल्हम्दुलिल्लाह एमटीआई के ऊपर जितनी प्रोसीडिंग थी उनको मुअत्तल कर दिया है। लेकिन चूंकि अभी तक तहरीरी कोई भी हुक्मनामा नहीं आया तो हमें कोई चीजें अभी क्लियर नहीं है, लेकिन जो जज साहब के बयान थे हम उससे बड़े पुर उम्मीद है और हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इंशाल्लाह थिंग्स विल गो इन द पॉजिटिव नोट। जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि आज अदालत ने यह सेक्रेटरी हेल्थ को कहा कि यह तमाम तर कसूर आपका है, आपको तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाना चाहिए था, और गालिबन अदालत ने दो हफ्तों का टाइम भी दिया है सेक्रेटरी हेल्थ को कि तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाएं और उनके साथ मसौदे के ऊपर दोबारा डिस्कस करें और यह मसौदा अदालत के रूबरू पेश किया जाए, क्या यह बात दुरुस्त है? देखिए, उसमें अभी तक चूंकि तहरीरी तौर पर कोई भी हुक्मनामा मौसूल नहीं हुआ तो इसलिए कुछ भी ऐसा कहना कबलज वक्त है, तो हम एक्सपेक्ट भी यही करते हैं और हमारा मुतालबा भी यही है जिसको फाजल जज साहब ने वहां पर उसमें हमारी तइद भी की और उन्होंने ये कहा कि ये तमाम तर मुतालबात जायज हैं और इसमें कोई भी नाजायज मुतालबा नहीं है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि चूंकि अभी तहरीरी तौर पर हमें हुक्मनामा जारी नहीं हुआ तो हम इसको कबल अज वक्त है कि ये कहना कि ये हुक्मनामा जारी हो गया है। सलमान हसीब साहब, आज हमारी अदालत ने एक गार्डियन का, एक बड़े भाई का, एक बड़े अदारे का रोल अदा किया और उन्होंने आपको ये समझाया, आपको बताया कि आईन के अंदर ऐसी कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है कि आप लोग हड़ताल करें और आप लोग यूनिफॉर्म पहन के अदालतों में आए, ये मुनासिब नहीं है, बेहतर यह है कि आप मरीजों की तीमारदारी वहां पर करें, आप फौरी तौर के ऊपर हड़ताल खत्म कर दें, ये मामला तो आपके सामने हुआ सारा। जी बिल्कुल, और हमने भी जज साहब से ये दरख्वास्त की है कि माजी में जिस तरह सातब नसार साहब मामलात को अफामो तफहीम से हल करवाते थे, जस्टिस एजाजुल अहसन साहब ने हमेशा मामलात को पॉजिटिव वे में करवाया, तो अगर अदारे महकमा सेहत सेक्रेटरी मिनिस्टर या फिर अदलिया ये सारे लोग अगर अपना रोल प्ले करें तो आज जब हम सारे लोग इस बात पे एग्री हुए हैं अदालत में कि ये मुतालबा जायज थे तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं स्टेट की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, मिनिस्टर की तरफ से, महकमा सेहत की तरफ से इन लोगों ने अपनी गलतियों का इकरार किया है। तो आज सलमान हसीब साहब, कल भी आपके साथ गुफ्तगू हुई थी तो उसके अंदर हमने आपको इस जानिब इशारा किया था कि आपका मुतालबा दुरुस्त है, आपका तरीकाकार मुनासिब नहीं है, बजाय इसके कि आप हड़ताल करते क्या यह बेहतर नहीं था कि आप पहले ही अदालत के साथ रुजू कर लेते, गरीब मरीजों का नुकसान ना होता, वो लोग जो जनूबी पंजाब से आते हैं, जो दूर दराज के इलाकों से इलाज करवाने के लिए आते हैं, अपनी जमा पूंजी किरायों के अंदर खर्च करके आते हैं, उनका इलाज भी होता रहता और आपके जस्टिफाइड मुतालबा बात भी सुन लिए जाते। इसलिए मैंने कल भी बड़ी वजाहत से आपको बताया था, देखिए जो लफ्ज है हड़ताल, ये कोई इतना आपकी तरफ से लफ्ज हड़ताल कहना मुनासिब नहीं है, इमरजेंसी में हम काम कर रहे हैं। आज तो अदालत ने भी यही लफ्ज इस्तेमाल किया है। हाँ जी, जी बिल्कुल, हमने वहां पर भी उनसे रिक्वेस्ट किया है कि ऐसा नहीं है, तो इसमें मैं आपको बता दूं ये हड़ताल नहीं है, वहां पे सीनियर प्रोफेसर काम कर रहे हैं इनडोर्स में, ये जो मरीजों को देखने का, तो आप लोग क्या छुट्टी उठी के ऊपर हैं, कोई पिकनिक पॉइंट के ऊपर आए हुए हैं आप लोग, अगर आप काम नहीं कर रहे?
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है राय साहब, हमने अपनी सर्विस विदड्रॉ की हुई है और ये आईन हमें हक देता है हमारा। यू गाइस आर गेटिंग सैलरी और नॉट, आप लोग तनख्वाह ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं? आपने सर्विसेज विदड्रॉ कर ली है, ये क्या कोई बैंक के अंदर आप काम करते हैं कि आपने कैश दिया, आपने कैश विदड्रॉ कर लिया, आपको तनख्वाह दी जाती है इस काम के लिए, आपके ऊपर ये कॉम इन्वेस्ट करती है, आप किस तरह अपनी सर्विसेज को विदड्रॉ करते हैं? क्या आप अपने अदालत के अंदर अपने स्टैंड के ऊपर फिर खड़े रहना था और आपने कहना था कि जी हम अपनी सर्विसेज को विदड्रॉ नहीं करते? वहां पर तो आप ये कहकर आ गए हैं कि हड़ताल खत्म कर देंगे, लेकिन हड़ताल आपने फिर भी खत्म नहीं की। राय साहब मसला ये है कि आप भी जो है इस वक्त एंकर से ज्यादा जज बन के जजमेंटल पास कर रहे हैं, आप वजीर की तरह इकदाम जारी कर रहे हैं, ये काम आवाम की तरह इल्जाम आयद कर रहे हैं। अगर आप मसाइल का यहाँ पे एनालिसिस करें तो वो ज्यादा बेहतर होगा। आप कल भी तशनो तनीद के साथ काम कर रहे थे, आज भी आप इल्जाम की ऐसी बरादरी जिसका हम सब लोग बहुत ज्यादा एहतराम करते हैं उसके नुमाइंदे हैं, इसलिए हमारे लिए आप मजीद काबिल एहतराम हो गए हैं। तो चूंकि डॉक्टर्स की हम लोग इज्जत करते हैं, इसलिए बड़े एहतराम के साथ इज्जत के साथ मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूं कि हड़ताल नहीं है तो ये क्या है? सर्विस को विड्रॉ करना और क्या होता है? आपको बात सुननी चाहिए, आपको हमारा मौकफ अवाम के सामने रखना चाहिए। आप जब जजमेंट पास करते हैं, आप जब वन साइडेड स्टोरी चलाते हैं तो इससे जो मीडिया का पॉजिटिव क्या खूब वन साइडेड स्टोरी होती है हमारी जिसमें आपका मौकफ शामिल होता है? जनाब राय साहब आज आपको मैं ये बता दूं बड़ी वाजे बात कि हम तो बड़े वाजे के तौर पे कह रहे हैं कि हम इमरजेंसी में सर्विसेज विड्रॉ करें। कल आपने एक इल्जाम आयद किया था जो जिसकी मैं शदीद मुजम्मत करता हूं कि लोग अमवात हो रहे हैं, और मैंने आपसे ये मुतालबा किया था कि आप मुझे कोई भी एक ऐसी रिपोर्ट लाकर दिखाएं जिसमें हमारी हड़ताल की वजह से कोई जानी व माली नुकसान हुआ हो, जिसमें आप पूरी तरह नाकाम हुए हैं। फिर आपने कहा था कि महकमा सेहत एसेंशियल सर्विसेज के अंदर आता है, मैंने आपको कहा था कि आप मुझे वो एक्ट लाकर दिखाएं जिसमें लिखा हो कि महकमा सेहत एसेंशियल सर्विसेज के अंदर। मैंने अदालत के रिमार्क्स आपको बताए थे डॉक्टर साहब, मैंने अदालत के रिमार्क्स बताए थे आपको, और कल आप इन बातों का कोई जवाब नहीं दे सके थे, आज भी आप कोई जवाब नहीं दे सके। आज मेरा एक सवाल है आपसे कि आपने अपनी सर्विसेज विड्रॉ की है, ये हड़ताल नहीं है तो और क्या है? जो दिन टीवी एक बड़ा टीवी है तो इसके एंकर जो है उनको तहकीक के साथ बात करनी चाहिए। आपकी तहकीक अफसोस और माजरत के साथ कहना पड़ रहा है कि इंतहाई कमजोर है, आप इल्जाम ले आते हैं लेकिन उसके प्रूफ नहीं लेके आते। आपने कल मुझे एसेंशियल सर्विसेज की बात की, आपके पास प्रूफ मौजूद नहीं है। फिर आज आपने मुझे जो बातें की है जुडिशरी के लिहाज से, तो कोई भी तहरीरी हुक्मनामे के बगैर आप सिर्फ और सिर्फ रिपोर्टिंग के ऊपर पूरा प्रोग्राम फरमा रहे हैं, तो थोड़ा सा अगर आप लोग अपना रोल डॉक्टर साहब आप हमारे साथ ही रहिए, आपके तमाम सवाल का इंशाल्लाह जवाब दिया जाएगा। हमारे साथ इस वक्त सीनियर हेल्थ रिपोर्टर आसिफ चौधरी साहब मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि अस्पतालों की आज सूरत हाल क्या है, मरीजों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आसिफ चौधरी साहब वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। आसिफ चौधरी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर सलमान हसीब साहब भी मौजूद हैं और उनका कहना यह है कि हमने हड़ताल नहीं की थी, हमने अपनी सर्विसेज विड्रॉ की थी, ये मामला तो कानूनी है, वकील साहब से बात करेंगे, लेकिन हमें यह समझा दीजिए कि क्या यहां पर अस्पतालों के अंदर गरीब लोगों का कोई नुकसान नहीं हुआ? क्या गरीब लोग सुकून के साथ रहे? क्या यहां पर मोर्टेलिटीज नहीं हुई? जी पहली बात तो ये है कि ये जो हॉस्पिटल के जॉब है ना, ये एसेंशियल सर्विसेज में आती है। यहाँ पर बीमार लोग आते हैं, तंदुरुस्त नहीं आते, गरीब मरीज हैं। 80% जो टोटल पॉपुलेशन है उसका 80% जो है ना मरीज वो इंतहाई गरीब है, जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, किराए के लिए नहीं होता कोई पैसा, और ये आखिरी ऑप्शन है उनके पास, प्राइवेट सेक्टर में जा नहीं सकते। अब यहाँ पर मरीजों का इलाज बंद करना ये इतना बड़ा जुल्म है, इसके जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। मैं कहता हूँ कि जब जंग लगती है, जंग के दिनों में पूरा मुल्क तबाह हो जाए, बंद हो जाए, सड़कें बर्बाद हो जाती हैं, लेकिन अस्पतालों की इमरजेंसी डबल हो जाती है, वहाँ पर इलाज मरीजों का डबल हो जाता है, तादाद बढ़ जाती है, वहाँ पर भी बंद किया जाता। ये एसेंशियल सर्विसेज हैं, ये बंद नहीं होनी चाहिए, जहां पर इलाज बंद नहीं होना चाहिए। मरीजों का कोई कसूर नहीं है, मुझे समझ नहीं आती, गवर्नमेंट के साथ उनको मसला है, प्रॉब्लम गवर्नमेंट के साथ। अच्छा आसिफ चौधरी साहब, सलमान हसीब साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं, उनका कहना है ये है कि हमारी जॉब एसेंशियल सर्विसेज के अंदर नहीं आती। आज अदालत ने ये कहा है कि हड़ताल आईन के तहत नाजायज है, आप हड़ताल नहीं करते कर सकते, लेकिन वो इस बात को भी मानने के लिए तैयार नहीं है। सलमान हसीब साहब क्या कहेंगे अब आप?
ये हाफिज ने बड़ी ही खूबसूरत बात की है। देखें ये मैं एक तो इनके अंदाजे बयान का मोतरफ हो गया हूँ, इसे कहते हैं जर्नलिज्म और इसे कहते हैं रिपोर्टिंग। मैं थोड़ा सा बता दूं, इन्होंने बहुत खूबसूरत बात की है। अल्हम्दुलिल्लाह जब भी जंग का समा हो, जब भी मुल्क में अफरा तफरी हो, तो डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सेज, अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल सबसे आगे खड़े होते हैं, हुए हैं, होते रहेंगे। कश्मीर का मामला हुआ, दस्ते हमने यहाँ से भेजे, रहीम यार खान में ट्रेन को आग लगी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम अस्पताल विद इन नो टाइम ना सिर्फ खोल दिए गए बल्कि सेंट्रल पंजाब से हमने डॉक्टर्स को वहां पे भेजा। और आपको इस बात का ये माशाल्लाह बड़े अच्छी बातें की इन्होंने, इन जिन लोगों को इस चीज का एहसास है उनका जो तरीका कार होता है, तरीके गुफ्तगू होता है, वो थोड़ा मुख्तलिफ होता है। यही हम बयान कर रहे हैं बार बार, देखिए हम लोग काम करना चाहते हैं, इस मुल्क के 80% लोग पेइंग पेशेंट नहीं है। आप जब अस्पतालों की निजकारी कर देंगे, आप जब अस्पतालों में रेट्स बढ़ा देंगे, तो तब भी ये लोग यहाँ पे आने के काबिल नहीं रहेंगे। और देखिये हमने इंडोर आउटडोर बंद नहीं किए थे, आपको यही तो मैं बार बार गुजारिश कर रहा था कि आप एक एनालिसिस पे मुबनी जो है, आप एक तहकीकात पे मुबनी रिपोर्टिंग करें। ये तो मिनिस्टर साहबा ने जब लोगों को थ्रेट करने शुरू किए, जब लोगों को प्राइवेट नंबर से कॉल की, टर्मिनेशन शुरू किए, अरेस्ट की धमकियां, लोग खौफजदा होके अपनी सर्विस मुअत्तल कर गए। और आपको शायद इस बात का अंदाजा नहीं है, हमारे ही अपने उसमें एक्ट में लिखा हुआ है कि पीपल कैन विड्रॉ देयर सर्विसेज इन द स्पेशल सर्कमस्टेंसेस व्हेन दे फील अनसेफ और व्हेन दे फील देयर बेसिक राइट्स आर बीइंग वायलेटेड। यही मेरी जनाब राय साहब आपसे रिक्वेस्ट है। तो आपने अदालत के रूबरू ये बात क्यों नहीं की, अदालत को क्यों नहीं बताया कि ये आपका राइट है, आपका हक है? वहां पर तो आप खामोशी के साथ ये कहकर आ गए कि हम विड्रॉ करते हैं, आपके वकला ने यकीन दहानी करवाई कि हड़ताल खत्म हो जाएगी, लेकिन आउटडोर्स अभी भी बंद है। बगैर तहकीक के फिर आपने बगैर तहकीक के इतनी बड़ी कुर्सी पे बगैर सबूत के बात कर दी है। चलिए मेरे साथ आसिफ चौधरी साहब मौजूद हैं, वो अभी अभी अस्पतालों के अंदर मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। आसिफ चौधरी साहब क्या हड़ताल खत्म हो गई? सर अभी क्यों जा रहे हैं, रुके एक मिनट रुके, आप रुके, आप लाइन पे रहिए हमारे साथ, आपसे भी गुफ्तगू करते रहेंगे, आप हमारे साथ शामिल गुफ्तगू रहिए। डॉक्टर साहब आसिफ चौधरी साहब क्या सूरत हाल है अस्पतालों की? जो आप कोर्ट के दावे कर रहे हैं, हम किन मर्यादों पे कर रहे हैं? जी आसिफ चौधरी साहब, सलमान हसीब छोटा भाई है, इसके साथ मेरी जाति कोई नहीं है। मैं समझता हूँ कि हमेशा एंड यूजर जो है ना वो पेशेंट है, उसकी बात करनी चाहिए, खाम खा कंट्रोवर्सी में नहीं जाना चाहिए। ये बात तय है, बीइंग हेल्थ रिपोर्टर मैं आपको बता रहा हूँ कि इन्होंने हॉस्पिटल में स्ट्राइक भी की है, ओपीडी सर्विसेज में और इंदौर में, पेशेंट का इलाज बंद हो गया है, ट्रीटमेंट कोई नहीं मिल रही। इसको दूसरा नाम दे दें कि हमने सर्विसेज विड्रॉ कर ली है, या ये कह लें कि आउटडोर में या इंडोर में स्ट्राइक है, हड़ताल है। सारा दिन हम हॉस्पिटल में विजिट करते हैं, हमने सिर्फ देखना है कि पेशेंट का इलाज हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये चीजें अलहदा हैं, हम अल्फाज की जादूगरी में नहीं जाते कि हम सर्विसेज विड्रॉ कर रहे हैं या ओपीडी की स्ट्राइक है। ठीक है, यहाँ पर पेशेंट का इलाज 28 दिन नहीं हुआ। और मैं दूसरी सूरत में गवर्नमेंट को भी ब्लेम करता हूँ कि आपने तकरीबन 3 हफ्ते बाद कमेटी बनाई है, आपको तब एहसास हुआ है जब ये 30 दिन मरीजों को इलाज नहीं मिला, चीखते रहे, रोते रहे, बूढ़े बेचारे अपने बूढ़े और औरतें अपने बच्चों को लेके जब चिल्ड्रन हॉस्पिटल में जाती हैं, वहां पर वो बाहर गेट पे उनको रोक दिया जाता है कि जनाब अंदर स्ट्राइक है, पेशेंट वहां से ले। तो आसिफ चौधरी साहब जो इस वक्त मशीर सेहत हैं, ये वाईडीए के लोग तो उन्हीं के शागिर्द हैं, उन्हीं के बच्चे हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इन लोगों को सियासत सिखाई है, क्या डॉक्टर यास्मीन राशिद को इनके मसाइल का इल्म नहीं है? बेटे मेरी बात सुने, डॉक्टर यास्मीन राशिद वो हेल्थ मिनिस्टर हैं जिन्होंने स्ट्राइक को प्रमोट किया है, जिन्होंने स्ट्राइक की, समझ लें कि मैं कहना चाहता हूँ कि जिन्होंने स्ट्राइक की इनॉग्रेशन की है, इफ्तिताह की है, वो स्टूडेंट दी रही है, वो स्टूडेंट जोर से करती आ रही है। और इन्होंने बकायदा तौर पर हॉस्पिटल में ये जो कल्चर लेके आए ना स्ट्राइक हड़ताल वाला, इसको प्रमोट किया, बैक किया है। जब नून लीग के दौर में हड़ताल और स्ट्राइक होती थी तो यास्मीन राशिद, पीटीआई गवर्नमेंट, सारी पॉलिटिकल पार्टी इनको बैक करती थी, सपोर्ट करती थी इनको। आज इनको याद आ रहा है यास्मीन राशिद को कि ये गलत कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि 28 दिन हुए हैं राय साहब, 28 दिन हड़ताल रही है, स्ट्राइक रही है, मैं लफ्ज स्ट्राइक हड़ताल का ही लफ्ज इस्तेमाल करूंगा। 28 दिन उन्होंने कौन सी कमेटी बनाई, 28 दिन बाद जाकर कमेटी क्यों बनाई है? 28 दिन ये क्या करते रहे, छक मारते रहे, पेशेंट फ्लीर होते रहे, उनका कोई सोचने वाला नहीं है, सबर आजमाते रहे लोगों को, उनको अपनी पड़ी है, मरीज का कोई नहीं सोचता। मैं आपको बड़ा क्लियरली कह रहा हूँ, बड़ा मेरे वर्ड ले लें, प्रोफेसर सारा माफिया इनके पीछे था, इनका सपोर्ट कर रहा था, यंग डॉक्टर स्ट्राइक पे थे, और हुकूमत नाहल हुकूमत है,
मैं समझता हूँ जो नायल हुकूमत है उन्होंने 28 दिन वेट किया, इनको चाहिए था कि इनके जो इशू थे वो 28 दिन जब स्ट्राइक पर जाने लगे थे उसी वक्त बैठ के इनके साथ मुजाकर करके इनको बुला के पूछते भाई आपके क्या मसाइल हैं, हमने कौन से मसाइल आप पॉइंट वाइज लिखते थे हमें, उन्होंने नहीं मांगे। फिर हुकूमत अपना आसिफ चौधरी साहब मामला जो डॉक्टर यंग डॉक्टर्स का इशू है जो ये कहते हैं कि गरीब लोगों का इलाज मुश्किल हो जाएगा, इससे कोई दो राय नहीं है, हम ये बात को तस्लीम करते हैं कि जो मुजवजा ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है उसके साथ गरीब लोगों के लिए इलाज की सहूलियात खत्म हो जाएंगी, बंद हो जाएंगी। लेकिन आज अदालत ने ये अहकाम जारी कर दिए हैं कि आप फौरी तौर के ऊपर हड़ताल को वापस लें और काम को जारी रखें, लेकिन इतलात ऐसी हैं कि अभी तक हड़ताल खत्म नहीं की गई, आउटडोर्स के अंदर ताहाल हड़ताल है, क्या यह बात दुरुस्त है या हड़ताल को वापस ले लिया गया है? जी हड़ताल, जी मुझसे पूछ रहे हैं आप? जी आसिफ चौधरी साहब, जी हड़ताल तो उन्होंने वापस कॉल ले ली है, ठीक है, हड़ताल तो कल से चीजें सारी नॉर्मल हो जाएंगी, अगर कल तक नॉर्मल हो जाएंगी, लेकिन आज के दिन तक हड़ताल हो रही है और डॉक्टर्स ड्यूटी पर मौजूद नहीं है। ये मैं बता रहा हूँ आपको कि मोस्टली यंग डॉक्टर वो सुबह मॉर्निंग से ही वापस आ जाएंगे ड्यूटी पे, ये चीज सुबह तक वापस आ जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ चौधरी साहब आपका, हमारे साथ डॉक्टर हसीब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब एक दफा दोबारा आपसे जानना ये चाहूंगा कि क्या हड़ताल की कॉल आपने वापस ले ली है या आप तहरीरी हुक्मनामे का इंतजार करेंगे? हाँ जी यही मसला है, क्योंकि अभी तहरीरी हुक्मनामा आया नहीं है, उसमें कोई भी चीजें क्लियर नहीं हुई हैं। जो हाफिज साहब ने बातें की हैं, आपने भी बातें की हैं, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन जैसे ही तहरीरी हुक्मनामा आएगा उसके सारे पॉइंट्स पढ़ लेंगे। लेकिन मसला ये है कि गवर्नमेंट को आज कोर्ट ने कहा था कि आपने किसी डॉक्टर, पैरामेडिक्स, नर्स या लाइट हेल्थ प्रोफेशनल को टर्मिनेट नहीं करना, तो अब जब हम अस्पतालों में पहुंचे हैं कोर्ट की हियरिंग सुन के, तो वहां पे हमारे सबके टर्मिनेशन लेटर दोबारा पड़े हुए थे, तो आज कंटेंप्ट ऑफ द कोर्ट किया है गवर्नमेंट ने, जो आज हम चीजें एक्सेप्टेंस की तरफ जा रही थी वो खराब कर दी है गवर्नमेंट ने, तो इसलिए तहरीरी हुक्मनामा आने तक अब हमारे लिए भी मुश्किल है कि कोई भी हम चीजें क्लियर कर पाए। तो हम ये समझे कि जब तक तहरीरी हुक्मनामा नहीं आता, जब तक आप ये पढ़ नहीं लेते कि हड़ताल खत्म करने का ऑर्डर है, आप लोगों की टर्मिनेशन को रोकने के अहकाम हैं, तब तक आप लोग हड़ताल को वापस नहीं लेंगे? देखिए जी बिल्कुल, तहरीरी हुक्मनामे के बगैर हमें तो कोई नहीं ना डायरेक्शन अभी तक कहीं। चलिए एक स्पेकुलेशन में है, एक स्पेकुलेट करते हैं बात कि अगर अदालती हुक्म आने के बाद भी आपके टर्मिनेशन लेटर्स वापस नहीं होते, ये अहकामात वापस नहीं लिए जाते, क्या तब भी आप हड़ताल खत्म कर देंगे और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के अंदर जाएंगे या आप हड़ताल के ऊपर रहेंगे और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे? देखिए ये जो सर्विसेज विड्रॉल है ये किसी फर्दे वाहद की मर्जी नहीं है या किसी के अख्तियार में नहीं है इसको खत्म करना, ये जब ऑर्डर्स आएंगे वो सोशल मीडिया का दौर है, हम पूरे पंजाब के तकरीबन 2 लाख लोग हमारे साथ एहतजाज कर रहे हैं, हम उनके साथ शेयर करेंगे, उनकी राय लेंगे और इंशाल्लाह अपने जो म्यूचुअल फैसला होगा उसके साथ फौरी सबको आगाह कर देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान हसीब, आपका कानून इस हवाले से क्या कहता है इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आपने हमारी मारूजात सुनी, डॉक्टर साहब के इरशादात सुने और ग्राउंड रियलिटीज आपने एक हेल्थ रिपोर्टर से सुनी, हालात आपके सामने हैं, कानून इस हवाले से क्या कहता है, रिदा नूर हमें समझाइए। सवाल ये नहीं है कि इनके मुतालबात डॉक्टर्स के दुरुस्त है नहीं, सवाल ये कि हड़ताल दुरुस्त है या नहीं, हड़ताल कानूनी तौर पे जायज है या नहीं। तो फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन हर बंदे का आईनी हक है, पर फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन से अगर आप किसी और बंदे का हक इंफ्रिंज कर रहे हो, जैसे कि आप लोगों का क्वालिटी लाइफ, राइट टू लाइफ, आर्टिकल 9 बेसिक राइट है जिसके बगैर कोई नहीं जी सकता किसी भी दुनिया के मुल्क में, वो अगर आप इंफ्रिंज कर रहे हो तो फिर इसका मतलब ये है कि ज्यादा चीज जो इंपॉर्टेंट है वो आपका राइट टू लाइफ। सर्विसेज को ड्रॉ करना और हड़ताल पे जाना, इसमें कितना फर्क है? वही तो मुझे समझ नहीं आ रही कि व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन डूइंग अ स्ट्राइक एंड विड्रॉइंग योर सर्विस, बल्कि हड़ताल पे जाना फिर भी आप फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन के नीचे जस्टिफाई कर सकते हो, लेकिन सर्विस विड्रॉ करने का मतलब यह कि आप अपना सर्विस का कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर रहे हो क्योंकि आप पैसे ले रहे हो और कह रहे हो हम काम नहीं करेंगे, इस तरह तो नहीं होगा, इस तरह तो दूसरी पार्टी के पास इख्तियार है कि अगर आप काम नहीं कर रहे और पैसे दे रहे हो तो फिर आपको टर्मिनेट कर दिया जाए। डॉक्टर्स के वकला ने अदालत के रूबरू ये यकीन दहानी करवाई थी कि वो हड़ताल को वापस ले लेंगे, लेकिन आज आपके सामने
डॉक्टर साहब ये कहते हैं कि जी हमारे 2.5 लाख से जायद जो वर्कर्स हैं वो इस वक्त हड़ताल के ऊपर हैं, इसके अंदर पैरामेडिक स्टाफ है, अब दूसरा स्टाफ है और डॉक्टर्स भी इसके अंदर शामिल हैं। तो जब वर्बल ऑर्डर के बाद रिटर्न ऑर्डर आएंगे, फिर हम लोगों से मशावरत करेंगे, उसके बाद बताएंगे कि हमने हड़ताल वापस ली या नहीं। ये अदालती अहकाम मानने के मुतरादिफ है या फिर अदालती अहकाम को निगलेक्ट करने के मुतरादिफ है? निगलेक्ट और साथ में विलफुली निगलेक्ट करने के मुताबिक जो क्रिमिनल कंटेंप्ट में आता है, ये सादा तो इन्हें अदालत नहीं है बल्कि ये क्रिमिनल है जिसकी 6 माह तक सजा है, और अगर ये डॉक्टर ने सजा काट ली तो उसका लाइसेंस वैसे ही मनसूख हो जाएगा। तो इन लोगों को अगर ये अदालती तहरीरी हुक्म आने के बाद इसको फ्लाउट करते हैं, इसको नहीं फॉलो करते और हड़ताल पर कायम रहते हैं, तो उसी वक्त जल्द अज जल्द इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और कार्रवाई के तहत इनको जेल होगी, और जेल के बाद जब ये छूट कर आएंगे तो इनकी जॉब वैसे ही जा चुकी होंगी, क्योंकि एक बंदा अल्लाह ना करे ऐसा हो। डॉक्टर साहिबान की हम बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं, हम समझते हैं पैरामेडिक स्टाफ हो या डॉक्टर्स हो, इनके बगैर सोसाइटी जो है फ्लरिश नहीं कर सकती, सोसाइटी के लिए इनका होना बहुत ज्यादा जरूरी है। लेकिन खुदा का वास्ता है, थोड़ा सा दिमाग के साथ काम लीजिए, आप पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन कभी कभी यूं महसूस होता है कि ये तालीम आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकी। अगर आपने तालीम हासिल की होती, आपको मालूम होता, आपके सीनियर्स ने आपके प्रॉपर अंदाज के अंदर तरबियत की होती, तो फिर आपको इस बात का ऐसा जरूर होता कि अदालती अहकाम को हमें मानना चाहिए, हमारी ड्यूटी के SOPs क्या हैं, हमें उनको किस तरह फॉलो करना है। हठधर्मी हर जगह नहीं चलती। अगर आप हठधर्मी करना चाहते हैं तो फिर आप सरकारी जॉब को छोड़ दें, क्योंकि सरकारी जॉब के अंदर तो आपको SOPs को फॉलो करना पड़ेगा। और गरीब मरीजों का अगर आपको इतना ज्यादा दर्द है, क्योंकि हम भी यह समझते हैं कि जो एक्ट लाया जा रहा है, जो ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है, वो किसी तौर पर भी गरीब आदमी के हक में नहीं है, तो फिर प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर भी प्रैक्टिस बंद कीजिए ना। सरकारी अस्पतालों के साथ साथ प्राइवेट अस्पताल भी बंद कीजिए, हमें मालूम हो सके, हमें पता लग सके कि वाकईतन आप गरीब लोगों के दुख और दर्द के अंदर बात कर रहे हैं, और हुकूमत को भी इस हवाले से थोड़ा सा गौर करने की जरूरत है। डॉक्टर यास्मीन राशिद, आप तो खुद डॉक्टर्स की प्रैक्टिस के अंदर और डॉक्टरों की यूनियंस एसोसिएशन के अंदर बहुत ज्यादा एक्टिव रही हैं, आपको मालूम होना चाहिए कि जब अदालत ये अहकाम जारी करती है, अगर अदालत ने यह अहकाम जारी किए हैं तो कि इनको किसी तरह भी नौकरियों से बरतरफ ना किया जाए, मामले को वहीं पर रोक दिया जाए, तो आपको भी कानून को अपने हाथ के अंदर नहीं लेना चाहिए। बजाहिर प्रमा फशाई यूं लगता है कि दोनों फरीकैन कानून को अपने हाथ के अंदर ले रहे हैं, अदालती अहकाम को किसी खातर में नहीं ला रहे। देखते हैं कल अदालत इसके ऊपर क्या नोटिस लेती है, क्या अदालत अपने अहकाम के ऊपर अमल दरामद करवा सकेगी, क्योंकि हमें माजी याद आता है जब अदालतों ने कई दफा मुख्तलिफ पिटिशन के ऊपर इन हड़तालों को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया है। क्या जरूरी है कि हर हड़ताल के बाद अदालत का दरवाजा खटखटाया जाए और हर दरखास्त के ऊपर अदालत यही फैसला दे कि आपकी हड़ताल गैर आइनी गैर कानूनी है, और फिर कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद दोबारा हड़ताल कर दी जाए? अकलमंदी का सबूत दीजिए, पढ़े लिखे बाशऊर शहरी होने का सबूत दीजिए, ताकि इस मुल्क के अंदर कानून की बालादस्ती हो सके। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी का ताल्लुक साबिक वजीर खजाना इसहाक डार के साथ है। इसहाक डार की जायदाद की नलामी के अहकाम आज एक मरतबा अदालत ने फिर जारी किए हैं। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर कमल शहजाद मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी कमल शहजाद। जी बिल्कुल राय हसैन साहब, आज भी जो इसहाक डार की जायदाद है उस हवाले से अदालत ने जो है वो फैसला दिया है, क्योंकि इसहाक डार जो है वो इस वक्त बैरून मुल्क है और मुसलसल जो है वो अदालत से गैरहाजिर है, अदालत में जो है वो पेश नहीं हो रहे। आज भी जो है वो इसहाक डार केस, इसहाक डार की जायदाद कुर्की के खिलाफ दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद की गई है। नैब को इसहाक डार की जायदाद कुर्की की इजाजत जो है वो मिल गई है। साहब अदालत ने तबसम इसहाक डार की दरख्वास्त पर फैसला जो है वो सुना दिया है। साहब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने महफूज शुदा फैसला जो है वो आज सुनाया था। तबसम इसहाक डार ने जायदाद कुर्की को जो है वो चैलेंज किया था। तबसम इसहाक डार का मौकफ था कि इसहाक डार ने लाहौर की जायदाद मुझे तोहफे में दी थी, तबसम इसहाक डार जायदाद तोहफे में मिलने का कोई सबूत जो है वो पेश नहीं कर सकी। तबसम इसहाक डार का अकाउंट से रकम निकलवाने की दरखास्त पर फैसला मौखर। साहब अदालत तबसम इसहाक डार को अकाउंट दरखास्त 13 नवंबर को जाए बहुत बहुत शुक्रिया कमल शहजाद आपका। तबस्सुम इसहाक डार की अहलिया हैं, उन्होंने ये दरख्वास्त अदालत के अंदर दायर की थी कि जो कुर्की के अहकाम पहले अदालत ने जारी किए हैं उनको रोका जाए, क्योंकि ये प्रॉपर्टी इसहाक डार ने मुझे हिबा कर दी थी, मुझे गिफ्ट कर दी थी, लेकिन किसी किस्म की डॉक्यूमेंटेशन वो पेश नहीं कर सकी। रदा, चूंकि मियाँ बीवी के दरमियान मामलात लिखत पढ़त के अंदर नहीं आते, हमारे यहाँ कल्चर है शौहर बीवी को, बीवी शौहर को ये कह देती है कि ये
प्रॉपर्टी मैंने आपको जो है वो हिबा कर दी है, गिफ्ट कर दी है, तो उसके बाद वो सूरत हाल नहीं रहती। लेकिन यहां पर अदालत का मामला है, क्या अदालत के अंदर कोई दस्तावेज, कोई डॉक्यूमेंट साबित करना, पेश करना जरूरी था कि ये जायदाद जो है वो गिफ्ट की गई है? जी बिल्कुल ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है कि ये जायदाद गिफ्ट की है, क्योंकि सेक्शन 9 आपका कहते हैं कि ना सिर्फ उस बंदे जिसके ऊपर करप्ट और इलीगल प्रैक्टिसेस का इल्ज़ाम है या जिसके ऊपर साबित हो सके, ना सिर्फ उसके नाम पे जो प्रॉपर्टी है उसकी इंक्वायरी होगी, बल्कि अगर उसके किसी रिश्तेदार, डिपेंडेंट बेटे, बीवी, बहन या किसी ऐसे रिश्तेदार के ऊपर के नाम पर प्रॉपर्टी है जो कि शक होते हैं कि वो उसने उस इलीगल करप्ट प्रैक्टिसेस की वजह से उसके नाम पर की और इसलिए की है ताकि वो पकड़ा ना जाए, तो वो प्रॉपर्टी भी नैब के ज़ुमरे में आ जाती है। वो प्रॉपर्टी भी इस जिम्मे में आती है। और मेरा ख्याल है कि आम लोगों को भी इस हवाले से देखना चाहिए कि अगर कोई चीज आप गिफ्ट करते हैं तो उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन कीजिए, उसे लीगलाइज कीजिए और उस हवाले से एक डॉक्यूमेंट लाजमी तैयार कीजिए। रिदा, कितना महंगा होता है ये डॉक्यूमेंट जिसको हम गिफ्ट डॉक्यूमेंट बनाते हैं? जी बिल्कुल, एक स्टाम्प पेपर पे आपने लिख के देना होता है कि ये मैंने उसको गिफ्ट दिया और उसका हाउ मच दैट कॉस्ट, कितने पेपर, कितने पैसों का पेपर? 100 का कौन सा स्टाम्प पेपर होता है? 100 का या 1200 का? 100 रुपए वाले पे भी किया जा सकता है। अच्छा, यानी कि अगर आपने किसी को गिफ्ट करना है तो 100 रुपए और खर्चिए और उस स्टाम्प पेपर के ऊपर लिख के दीजिए कि ये जायदाद या ये फलानी चीज, मनकूला गैर मनकूला जो भी जायदाद है वो मैंने गिफ्ट की है, जिससे चीजें कानून के जिम्मे में आ जाएंगी। आगे टैक्सेस के मामला उलझते जा रहे हैं, टैक्सेस के मामला जो है उन पर सख्ती होती जा रही है, तो बेहतर यह है कि आपके पास मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स मौजूद हों। जिक्र करेंगे थरपारकर का, थरपारकर सिंध का इलाका, सिंध का वो इलाका जिसे पसमांदा इलाका कहा जाता है, वहां पर एक बच्चा वैक्सीनेशन ना मिलने की वजह से जान बहक हो गया। इस बच्चे को कुत्ते ने काटा था, जो वैक्सीनेशन से दी गई वो मुअसर नहीं थी, वो असर नहीं कर सकी और ये बच्चा अपनी जान से चला गया। अफसोसनाक वाकया है कि हम लोग एक दूसरे के खिलाफ आवाजें जरूर उठाते हैं, हम ये जरूर कहते हैं कि जेलों के अंदर हमें सहूलियात मुयसर नहीं है, पाकिस्तान के हस्पताल इस काबिल नहीं है कि यहां पर इलाज करवाया जा सके, और ये इल्जाम वो लोग उठाते हैं जो इक्तदार के अंदर कई कई साल रहे, लेकिन वो ये नहीं देखते कि गरीब का बच्चा, गरीब शख्स यहां पर जाली अद्वियात के साथ हस्पतालों, सरकारी हस्पतालों से मिलने वाली गैर मुअसर वैक्सीनेशन के बायस भी हलाक हो रहे हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय स्टैंड को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।